अकोला शहरातील रस्त्याची दयनीय अवस्था पाणीपुरवठ्याच्या तक्रारी वाहतूक कोंडी आणि कचऱ्याचा प्रश्न या सर्वांवर आज अकोला पश्चिमचे आमदार साजिद खान पठाण यांनी महानगरपालिकेत आयुक्ताची भेट घेतली विकास कामांमध्ये कोणतीही ढिलाई सहन केली जाणार नाही असा इशारा आमदार पठाण यांनी प्रशासनाला दिला आहे शहराचा सर्वांगीण विकास हा माझा प्राधान्यक्रम आहे असा सांगत त्यांनी तातडीने ठोस पावले उचलण्याची मागणी केली आहे अकोला पश्चिम विधानसभा मतदारसंघाचे आमदार साजिद खान पठाण यांनी पंधरा सप्टेंबर रोजी अकोला महानगरपालिकेचे आयुक्त यांची भेट घेतली या भेटीत त्यांनी आपल्या मतदारसंघातील रस्ते दुरुस्ती पाणीपुरवठा सुधारणा नाले सफाई कचरा व्यवस्थापन सार्वजनिक सुविधा यांसारख्या अनेक प्रलंबित प्रश्नांवर चर्चा केली पावसाळ्यात साचलेल्या पाण्यामुळे नागरिकांना होणारा त्रास रस्त्यांवरील खड्डे वाहतूक कोंडी आणि अस्वच्छतेमुळे वाढणारा रोगराईचा धोका याबाबत आमदार पठाण यांनी प्रशासनाचे लक्ष वेधले नागरिकांना मूलभूत सुविधा मिळणे हा त्यांचा हक्क आहे आणि विकास कामांमध्ये कोणतीही ढिलाई सहन केली जाणार नाही असे ठाम शब्दात आमदार पठाण यांनी सांगितले महानगरपालिका आयुक्तांनी सर्व मागण्यांची नोंद घेतली असून तातडीने उपाययोजना करण्याचे आश्वासन दिले या बैठकीला महानगरपालिकेचे वरिष्ठ अधिकारी स्थानिक कार्यकर्ते आणि नागरिक प्रतिनिधी मोठ्या संख्येने उपस्थित होते भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी के जितने भी माजी नगर सेवक है सब आज कमिश्नर साहब से मिलने को आए जो यहाँ के प्रशासक है यहाँ के पालक मंत्री ने अकोला महानगर पालिका को तो दलित उत्तर नगर उत्थान और दलित बस्ती के अंदर 25 करोड़ रुपए की निधि दी है ऐसी जानकारी हमें मिली है डीपीडीसी के माध्यम से तो वो हम चर्चा करने के लिए आया कि इसके पहले जब भी निधि आती थी नगर उत्थान की दलित बस्ती की और दलित उत्तर की तो यहाँ पे भारतीय जनता पार्टी की सत्ता थी है और हाउस के अंदर वो मनमानी तरीके से अपने वार्डो में पैसा लेके जाते थे और विपक्ष के जो भी नगर से हो उनको पैसा नहीं मिलता था तो आज हमें कमिश्नर साहब को बोलने आया कि कमिश्नर साहब आप, आप यहाँ के प्रशासक हो गवर्नमेंट ने आपको इसलिए यहाँ भेजा है कि सत्ताधारी यहाँ अपनी मनमानी करते थे इसलिए यहाँ प्रशासक करके आपको नेमा है इसके पहले हमको एक भी विकास निधि अभी तक नहीं मिली और जो भी मिली नब्बे तो परसेंट उनको मिला दस परसेंट सिर्फ हमको मिला तो आज यहाँ पे किसी की सत्ता नहीं है आप यहाँ प्रशासक करके यहाँ बैठे हुए हैं तो जनता की आवाज के जरिए हम आपके पास में आए कि जो काम आपको सुझा रहे ये जनता के काम है किसी माजी नगर सेवक या नगर सेवक के घर का प्लस्टर नहीं है किसी की नगर सेवक के घर की दीवार नहीं गिर गई या किसी के नगर सेवक के घर का घर नहीं बांधना है ये जनता द्वारा जो जनता आखोड़ा महानगर पालिका को गब्बर सिंह टैक्स भरती है वो टैक्स जो आपने डबल ट्रिपल डाटने के बावजूद भी यहाँ की जनता को विकास नहीं मिल रहा खासतौर से जो सलम बस्ती है भारत नगर है उसके बाद में नायगांव है उसके बाद में गंगानगर है उसके बाद में और तुम्हारा भगतवाड़ी है आ हमजा प्लाट है उसके बाद में अकोट फैल है और उसके अंदर मोरकी है आए और ऐसे कई इलाके हैं जो मैं नाम बोल रहा हूँ डाककी रोड है डाककी रोड का बहुत इलाज पिछड़ा बचा हुआ है तगा तवा तवा जहां जहाँ महानगर पालिका टैक्स वसूलती है वहां विकास एक जैसा क्यों नहीं होता है

हमें कमिश्नर साहब से मिलके ऐसा लगता है कि जरूर इस बारी में हमारे वार्डों के लोगों को हमारी जनता को विकास के लिए कमिश्नर के माध्यम से निधि मिलेगी ऐसी आशा करके यहां से विदा होते आवला शहरातील वार्डत्या समस्याकडे लक्ष देत आमदार पठाण यांनी पुन्हा एकदा प्रशासनाला जाग आणली आहे आता या मागण्यांवर कितपत आणि किती जलद कारवाई होते याकडे आता सर्वांचं लक्ष लागलंय